गुड मॉर्निंग अनुष्का। गुड मॉर्निंग सर। भूमिका गुड मॉर्निंग। मॉर्निंग सर। गुड मॉर्निंग। योगेश पटेल गुड मॉर्निंग। मॉर्निंग सर। गुड मॉर्निंग। यस्टरडे एक्चुअली आई रेड योर मैसेज योगेश, ओके, बट सडनली आई गॉट सम वर्क, सो आई वाज नॉट एबल टू रिस्पॉन्ड यू, ओके। So, okay, I'll help you out today, है ना? Give the name of any one student who would be able to help you out. Well, before that, have you completed any task related to your academics where you was studying earlier? No, sir. Actually, there was the PT one in my previous school. The PT one was not held. Was not held because it starts from August 22. Okay, well, it's okay, that we'll take separately. Just I'll give you the name of any one student, okay? I share the contact also, and you should ask the syllabus completed in all the subjects, okay? Are you getting? Okay. Yes, sir. And accordingly, you get the soft copies of the notes, okay, from the students. Got it? Yes, sir. So, I give you a name of any student who is most probably the most regular one, and who has completed all the notes. Got it? Yes, sir. Okay. Well, so let us. Continue from the section where we have left in yesterday's live class. Okay, so is the PDF visible to all of you? Yes, sir. Yes, sir. Sandhya, are you online right now? Still sleeping, na? Athar Salvi, good morning. Yes, sir. Good morning, morning. Soumya Soni. Soumya Soni. Good morning, sir. Good morning. Well, right now, just 2 to 3 minutes earlier, I have posted the notes, okay, question and answers of Civics chapter 2, okay, what is democracy, why democracy, and these are posted only on WhatsApp group. Is it clear? Yes, sir. So questions and answers are posted on the WhatsApp group. Please go through, okay, and complete the notes. Well, so we were somewhere on this section, no? We have completed this reason, universal and franchisee. ओके यहां पर थे, ठीक है, चलिए सो ये वाला सेक्शन हमारा कहीं पर चल रहा था, है ना, एंड दैट इज व्हाट देयर वाज नो यूनिवर्सल फ्रेंचाइजी एट दैट टाइम. यहीं पर कहीं थे हम लोग? यस सर. ठीक है, so जब कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली, when the constituent assembly elections were going on, okay, there was no universal adult franchisee at that time. उस समय पर यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइजी नहीं थी, so the constituent assembly could not have been chosen directly by all the people of India. इसलिए उस समय पर कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के जो मेंबर्स थे उनका चुनाव ऑल द पीपल ऑफ इंडिया, यानी हिंदुस्तान के सारे लोगों ने उस इलेक्शन में वोट कास्ट नहीं करे थे. क्यों नहीं करे थे? क्योंकि उस समय पर यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइजी जैसा कोई सिस्टम था ही नहीं. ठीक, तो फिर किस तरीके से मेंबर्स ऑफ कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबलीज वेर इलेक्टेड? ओके, सो इट वाज
done. Okay, that is this election, it was elected mainly by the members of the existing provincial legislature. Yane, उस समय पर है ना 1946 में आज का जो एज ऑन टुडे जो पाकिस्तान बांग्लादेश और इंडिया का जो टोटल ओवरऑल एरिया है ठीक है वो एरिया टू मेजर पार्ट में डिवाइडेड था प्रिंसली स्टेट्स और ब्रिटिश इंडिया ने हिंदुस्तान का वो हिस्सा जिस पर ब्रिटिशर्स डायरेक्टली रूल करते थे राज करते थे ठीक है वो क्या कहलाएगा ब्रिटिश इंडिया उस समय का जो ब्रिटिश इंडिया था वो 11-13 प्रोविंसेस में 13 राज्यों में अब वो लोग उसको स्टेट नहीं बोल के क्या बोलते थे प्रोविंसेस तो 13 प्रोविंसेस में British India divided. But all those 13 provinces have elected their legislative assemblies. So those legislative assemblies here termed as a provincial legislature. Okay. So from those 13 provincial legislatures, what happens? The members of the constituent assemblies were elected. Okay. Now, this ensured a fair geographical share of member from all the region of the country. Okay, so निश्चित रूप से citizens ने directly elect नहीं किया, परंतु different provinces से, different provincial legislatures से क्या elect होकर के आए, representatives elect होकर के आए. Okay, so वो जो representatives हैं वो निश्चित रूप से क्या ये रिप्रेजेंटेशन मिला कि लगभग देश के हर इलाके से कौन इलेक्ट हुए हैं मेंबर्स ऑफ द कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबलीज इलेक्ट हुए ठीक द असेंबली वाज डोमिनेटेड बाय द इंडियन नेशनल कांग्रेस ओके द पार्टी दैट लेड इंडिया फ्रीडम स्ट्रगल निश्चित रूप से जो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली थी उसमें मैक्सिमम मेंबर्स जो इलेक्ट होकर के आए वो कौन सी पॉलिटिकल पार्टी के थे इंडियन नेशनल कांग्रेस के ठीक है बट द कांग्रेस इटसेल्फ इंक्लूडेड अ वैरायटी ऑफ पॉलिटिकल ग्रुप्स एंड ओपिनियन जो इंडियन नेशनल कांग्रेस थी उसमें भी कहने को एक सिंगल पॉलिटिकल पार्टी थी परंतु उस सिंगल पॉलिटिकल पार्टी में भी बहुत सारे पॉलिटिकल ग्रुप्स थे और अलग अलग पॉलिटिकल ग्रुप्स के ओपिनियंस भी डिफरेंट थे द असेंबली हैड मेनी मेंबर्स हु डिड नॉट एग्री विद द कांग्रेस उस प्रोविंशियल असेंबली में बहुत सारे मेंबर्स थे ओके दे वर नॉट 100% एग्रीड विद द इंडियन नेशनल कांग्रेस और सारे के सारे इंडियन नेशनल कांग्रेस के चमचे नहीं थे यानी ऐसा नहीं था जो इंडियन नेशनल कांग्रेस चाहेगी वही का वही हमेशा होगा ठीक है इट वाज नॉट नेसेसरी तो कहने को एक प्रकार से इंडियन नेशनल कांग्रेस के मेंबर्स की संख्या थी काफी ज्यादा थी बट उसके बावजूद भी बहुत सारे मेंबर्स ऐसे थे जो कांग्रेस के आइडियोलॉजीज को एज इट इज एक्सेप्ट नहीं करते इन सोशल टर्म्स टू द असेंबली representing members from different language groups, caste, classes, religion and occupation. Okay? Social terms ane, yadi hum dekhen ki different groups of society ko, society ke alag alag hisson ke logon ko, kya participation tha? So yes tha. Okay? Jo constituent assembly mein members elect hue, wo alag alag language bolne wale the, different caste ke log the, different classes थे religion and occupation even if the constituent assembly was elected by universal adult franchise its composition would not have been very different तो जिस तरीके से है ना constituent assembly के members का election हुआ वो इस बात को show करता है कि
यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइजिंग से इलेक्शन नहीं हुए, परंतु यदि इलेक्शंस यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइजी के जरिए भी होते तो भी उस कंडीशन में भी क्या नहीं होता, जो कंपोजिशन था वो बहुत ज्यादा डिफरेंट नहीं होता। वही लोग चुन करके शायद आते जो बिना यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइजी के आए। ठीक है, देन द लास्ट रीजन है कि व्हाई स्टिल वी आर एक्सेप्टिंग द कॉन्स्टिट्यूशन। ओके, सो द मैनर इन विच द कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली वर्क गिव्स सैंक्टिटी टू द कॉन्स्टिट्यूशन। सैंक्टिटी का मतलब सैंक्शन, सैंक्शन मतलब एक्सेप्ट क्यों किया गया, मंजूरी क्यों मिली। ठीक है, तो कॉन्स्टिट्यूशन को सभी लोगों ने इसलिए एक्सेप्ट किया, इसलिए मंजूर कर लिया, क्योंकि कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली की जो वर्किंग प्रोसीजर थी वो बिल्कुल फ्री एंड फेयर थी। हर कास्ट हर कम्युनिटी के लोगों को अपनी बात कहने का, अपना पक्ष रखने का पूरा पूरा मौका मिला। ठीक है, द जस्ट अ मिनट, लेट मी कम टू द सेक्शन। ओके, द कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली वर्क्ड इन ए सिस्टमैटिक ओपन एंड कंसेंशुअल मैनर। सिस्टमैटिक मतलब एक प्रॉपर तरीका था कि पहले ये बात रखी जाएगी, सभी लोगों को उस पर्टिकुलर मुद्दे पर, उस पर्टिकुलर प्रपोजल पर अपनी बात कहने का मौका मिलेगा, और उसके बाद में ही पूरी बहस के बाद कॉन्स्टिट्यूशन के किसी भी प्रोविजन को या रूल को एक्सेप्ट करेंगे। यशवी देवेकर, गुड मॉर्निंग बेटा, यशवी देवेकर बात समझ में आई? पूर्वेश मोहन, पूर्वेश, यस सर, हाँ, डिड यू अंडरस्टैंड? यस सर, अंडरस्टूड। ओके, नाउ ओपन मैनर मींस जब भी मीटिंग होती थी, जो भी प्रपोजल था वो सभी लोगों के सामने ओपनली रखा जाता था, ओपन डिस्कस होता था। कंसेंशुअल मैनर, कंसेंशुअल मैनर का मतलब किसी भी पर्टिकुलर प्रोविजन पर बहस होने के बाद में मेजॉरिटी बेसिस पर उस प्रोविजन को एक्सेप्ट किया जाता था या रिजेक्ट किया जाता था। तो कंसेंशुअल का मतलब होता है सबकी मंजूरी से मेजॉरिटी बेसिस पर कॉन्स्टिट्यूशन के डिफरेंट प्रोविजंस क्या किए गए, एक्सेप्ट किए गए, डिस्कस किए गए। फर्स्ट सम बेसिक प्रिंसिपल्स वेर डिसाइडेड एंड एग्रीड अपॉन। तो सबसे पहले कॉन्स्टिट्यूशन बनाने की शुरुआत किससे हुई, कि पहले कुछ बेसिक प्रिंसिपल्स डिसाइड किए गए और एग्रीड अपॉन, उस पे आपसी मंजूरी सहमति बनी। ठीक, अब उन बेसिक प्रिंसिपल्स के बेस पर, उन बेसिक प्रिंसिपल्स के बेस पर क्या लिखा गया, इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन लिखा। ओके, देन अ ड्राफ्टिंग कमिटी चेयर्ड बाय डॉक्टर बी आर अम्बेडकर प्रिपेयर्ड अ ड्राफ्ट कॉन्स्टिट्यूशन फॉर डिस्कशन। उसके बाद में डॉक्टर बी आर अम्बेडकर की चेयरमैनशिप में एक ड्राफ्टिंग कमेटी बनाई गई और फिर कॉन्स्टिट्यूशन पर प्रॉपर डिस्कशन किया गया। सेवरल राउंड्स ऑफ थॉरो डिस्कशन टुक प्लेस ऑन द ड्राफ्ट कॉन्स्टिट्यूशन क्लॉज बाय क्लॉज। क्लॉज बाय क्लॉज मतलब हर एक लाइन, हर एक पैराग्राफ पर थॉरो डिस्कशन किया गया। ठीक है, ओके, उस डिस्कशन के बाद बहुत सारे चेंजेस भी उस कॉन्स्टिट्यूशन में एक्सेप्ट किए गए। सो मोर देन 2000 अमेंडमेंट्स वेर कंसीडर। कितने चेंजेस किए गए शुभम डाली, हाउ मेनी चेंजेस वेर देयर शुभम डाली? मोर देन 2000। 2000 कार्तिकेय, कितने चेंजेस एक्सेप्ट किए गए? मोर देन 2000।
2000, यानी जो ड्राफ्टिंग कमेटी थी, ड्राफ्टिंग कमेटी में कितने मेंबर्स थे? 299. अच्छा 299 तो टोटल कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के मेंबर्स थे, और ड्राफ्टिंग कमेटी के मेंबर्स कितने थे? 7. सेवन. मैंने एक रोज पीडीएफ दिखाया था. यस सर. तुम्हारे क्वेश्चन था संध्या, तुमने पूछा था ना कि 299 मेंबर्स हैं, तो फिर ऐसा क्यों बोला जाता है कि द कॉन्स्टिट्यूशन वाज रिटन बाय डॉक्टर बी आर अंबेडकर. उस समय मैंने आपको ड्राफ्टिंग कमेटी के 7 मेंबर्स बताए. वो जो ड्राफ्ट कॉन्स्टिट्यूशन था, फिर उस पर पूरे 299 मेंबर्स ने डिबेट किया, डिस्कशन किया. फॉर हाउ मेनी डेज? द मेंबर्स डेलिब्रेटेड फॉर 114 डेज स्प्रेड ओवर 3 इयर्स. 3 सालों में असेंबली की मीटिंग कितने दिनों तक रही? 144 डेज. अब ऐसा क्यों था? ऐसा इसलिए था कि जो ड्राफ्ट कॉन्स्टिट्यूशन था, उस ड्राफ्ट कॉन्स्टिट्यूशन की 299 से ज्यादा कॉपीज बनाई गई, ठीक है. और ये जो मेंबर्स थे, ये एक दिन पर्टिकुलर क्लॉज पर डिबेट और डिस्कशन करने के बाद में फिर क्या, लीव पर जाते थे. छुट्टी का मतलब ये नहीं कि जाके सो गए, बल्कि वो पूरे कॉन्स्टिट्यूशन को इस हॉलिडे पीरियड में रीड आउट करते थे, ताकि जब नेक्स्ट मीटिंग होगी तो हम प्रॉपर तैयारी के साथ में डिबेट और डिस्कशन कर सके. ठीक. देन एवरी डॉक्यूमेंट प्रेजेंटेड एंड एवरी वर्ड स्पोकन इन द कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली हैज बीन रिकॉर्डेड एंड प्रिजर्व्ड. कॉन्स्टिट्यूशन में जो भी डॉक्यूमेंट प्रेजेंट हुआ, किस व्यक्ति ने क्या बोला, कौन सा डायलॉग बोला, उसमें कौन से शब्द यूज किए गए, शब्द ब शब्द, ईच एंड एवरीथिंग वॉज रिकॉर्डेड एंड इट वॉज प्रिजर्व ऑल्सो. अभी भी वो चीजें क्या है, प्रिजर्व करके पार्लियामेंट बिल्डिंग में रखी हुई है. ओके. एंड दिस एंटायर डॉक्यूमेंट इज नोन एज व्हाट, द कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली डिबेट. व्हेन प्रिंटेड, the entire debate word by word, okay, is converted into a 12 bulky volumes, and these debates provide the rationale behind every provision of the constitution. ab is debate ko hai na sandhya sunai de raha hai, audible sir. ha, so ye jo debate hai na, isko kya kiya gaya, प्रिजर्व करके रखा. क्यों? क्योंकि आज जब हम कोई भी व्यक्ति कॉन्स्टिट्यूशन पढ़ेगा, उसको समझेगा, है ना, तो ये लॉ क्यों बनाया गया, इस लॉ को ऐसा ही क्यों बनाया गया, तो किन परिस्थितियों में बनाया, वो सारे रैशनल, उसके जो रीजंस हैं, वो हमें किससे पता चलते हैं, इस कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली डिबेट्स से पता चलते. These debates are used to interpret the meaning of the constitution. इस प्रकार वो जो debates हैं, है ना, जो constitution assembly में पूरी debate चली, उस debate को पढ़ने के बाद में ही आज लोगों को constitution का सही मतलब समझ में आता है. यहाँ तक बात आई समझ में? Yes sir. Yes sir. Now dear students. अब वो एंटायर प्रोसीजर कैसी थी, है ना, उसको समझने के लिए हम एक एपिसोड निश्चित रूप से देखना चाहेंगे. ओके. मैं कहीं भी बीच से एक एपिसोड स्टार्ट कर देता हूं. ओके. हो सकता है थोड़ा सा बीच में कुछ चूके. ठीक, जस्ट अ मिनट. We'll continue with this one, okay?
खानों में उतरते तो अपने साथ छोटी सी कनेरी चिड़िया को ले जाते थे, क्योंकि अगर कभी खान में ऑक्सीजन की कमी हुई तो कनेरी फौरन खतराने लगती, माइनर्स को चेतावनी मिल जाती कि जान का खतरा भी हो सकता है। ऐसा भी होता है किसी भी देश में अल्पसंख्यक और पिछड़े लोगों का समुदाय। अगर समाज में कुछ भी असंगत होता है अक्सर इसकी पहली आंच आती है माइनॉरिटीज पर। अठारह मजहबों और जातों के लिए सेपरेट इलेक्टोरेट के अधिकार देकर उन्हें एक दूसरे से बांट दिया। 1931 में जब यही इंतजाम परिजनों या डिप्रेस्ड क्लासेस के लिए करने की बात चली तो गांधी जी पूना जेल में ही इस सेपरेट इलेक्टोरेट या पृथक चुनाव के विरोध में आमरण अनशन पर बैठ गए। आप अपनी इज्जत छोड़ दो, अगर आपको कुछ गुण है तो आपके शिष्य मुझे बेकार में आसान है। आमरण अनशन करने का फैसला अपना है, और अगर मुझे कुछ हो गया तो इसके लिए कोई और सिर्फ मैं जिम्मेदार होगा। पर अगर हरिजनों और बाकी हिंदुओं का बंटवारा हो गया तो उसके लिए जिम्मेदार आप होंगे अम्बेडकर जी। हिंदू और हरिजन एक थे ही नहीं, जो अब आप उनमें बंटवारे की बात कर रहे हैं। आप सही कह रहे हैं, हिंदू संप्रदाय ने हरिजनों को सदियों से अछूत बना के रखा, पर अब जब मौका आया है कि राजनीतिक रूप से दोनों साथ साथ आ सके तो आप क्यों हरिजनों के लिए अलग चुनावी व्यवस्था की मांग करें। Now listen, यहाँ पर जो डिस्कशन चल रहा है ना बेटा, आर यू लिसनिंग? यस सर, यस सर। ये डिस्कशन 1931 के टाइम का है। 1931 में ब्रिटिशर्स ने डिफरेंट प्रोविंसेस में इलेक्शन की व्यवस्था ऑलरेडी शुरू कर दी थी, ठीक है? तो उस समय पर ब्रिटिश गवर्नमेंट ने क्या किया कि आदिवासी और हरिजन, दैट इज एससी और एसटी कम्युनिटी के लोगों के लिए एक सेपरेट इलेक्टोरेट सिस्टम बनाया। अब सेपरेट इलेक्टोरेट का मतलब क्या है कि हर एक कॉन्स्टिट्यूएंसी में दो बार इलेक्शन होंगे। एक बार जनरल कैंडिडेट्स चुनाव लड़ेंगे और एक बार ओनली एससी और एसटी कैंडिडेट चुनाव लड़ेंगे। यानी उस एससी और एसटी कैंडिडेट वाले चुनाव में ओनली और ओनली एससी और एसटी कम्युनिटी के कैंडिडेट चुनाव में खड़े होंगे। यहां तक भी ठीक था, परंतु ओनली वोट कौन डालेगा? एससी और एसटी कम्युनिटी के लोग डालेंगे। यानी सेपरेट इलेक्टोरेट वो सिस्टम था जिसमें सेम कॉन्स्टिट्यूएंसी में दो प्रकार के रिप्रेजेंटेटिव होंगे, एक रिप्रेजेंटेटिव जो जनरल इलेक्शन से चुन के आएगा और एक जो ओनली फॉर एससी और एसटी। महात्मा गांधी क्या मान रहे थे कि ये जो सेपरेट इलेक्टोरेट का सिस्टम है वो क्या कर रहा है, भारतीय लोगों में डिवाइड डिवीजन क्रिएट कर रहा है ना, और जो एससी और एसटी कम्युनिटी है वो हमेशा के लिए हिंदू समाज से क्या हो जाएंगे, दूर हो जाएंगे। इसलिए महात्मा गांधी किसका विरोध कर रहे थे,
सेपरेट इलेक्टोरेट सिस्टम का विरोध कर रहे हैं। यहां तक बात आई समझ में? यस सर। और डॉक्टर बी आर अंबेडकर का क्या कहना था कि यदि सेपरेट इलेक्टोरेट नहीं होगा तो एससी और एसटी कम्युनिटी के लोगों को कभी भी रिप्रेजेंटेशन पार्लियामेंट में नहीं मिलेगा। अब ये जो पर्टिकुलर लॉजिक था, इसी के बेस पर जब 1947 में इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन बनाया गया, ठीक है, तो किसके लिए? जो लेबर क्लास थे, एससी एसटी कम्युनिटी थे, माइनॉरिटीज थे, उनके प्रोटेक्शन के लिए कॉन्स्टिट्यूशन में क्या रखे गए? स्पेशल प्रोविजन रखे गए। इतनी बात आई समझ में? यस सर। यस सर। लेट अस कंटिन्यू। वोटिंग बूथ में 7 वोट डालते हैं, इंदौर हरिजन 1 नहीं होता, पर हरिजन हरिजनों को चुने और सवर्ण सवर्णों को। इस कायदे से तो तुम उन्हें हमेशा के लिए अलग रखने का इंतजाम कर रहे हो। मेरी तजवीज ये है कि हम हर बार कुछ ऐसी स्थिति तय करें जिनमें हरेक को केवल हरिजन कैंडिडेट ही चुने हो, फिर वो खुद चाहे किसी भी वर्ग के क्यों ना हो, और बाकी सीटों पे भी हरिजन को उसी तरह से खड़े रहने का अधिकार होगा जैसे कि किसी भी हिंदुस्तानी को। मुझे सोचने के लिए थोड़ा वक्त चाहिए। सॉरी, अंत में गांधी जी की बात डॉक्टर अंबेडकर ने मानी और दोनों ने प्रसिद्ध पूना समझौते पर दस्तखत किए, जो दलितों के लिए अलग चुनाव व्यवस्था की बात खत्म हुई। दिसंबर 1946 संविधान सभा के बनते ही एक महीने के अंदर सबसे पहले जो कमेटियां बनी थी उनमें डिप्रेस्ड क्लासेस और माइनॉरिटी राइट्स की कमेटी भी थी जिसमें पूरे 72 लोग थे। यदि आप मुझे आज्ञा दे तो मैं यहाँ इतिहास की बात करना चाहूंगा। प्रथम विश्व युद्ध के बाद पूर्वी यूरोप के कई देशों जैसे चेकोस्लोवाकिया, बुल्गारिया, हंगरी और ऑस्ट्रिया आदि में जहां माइनॉरिटीज के लोग बड़ी संख्या में रहते थे, यहाँ की सरकारों ने अपने संविधानों में माइनॉरिटीज के राइट्स को इंक्लूड किया, मगर इनकी गारंटी किसने दी? दूसरे बाहर के देशों की सरकार। और नतीजा क्या हुआ कि द्वितीय युद्ध के आते आते इन जगहों से इन माइनॉरिटीज का अस्तित्व भी खत्म हो गया, मिट गई है लोग। इससे एक सबक लेता कि माइनॉरिटीज को सुरक्षा कोई बाहर वाला नहीं दे सकता, बल्कि वही बहुसंख्यक समुदाय दे सकता है जिसके बीच में ये छोटा तबका रहता है। असल में सच ये है कि अखिलियत और अक्सरियत की कुछ ही नहीं, इनका अस्तित्व भी एक दूसरे पर निर्भर है। We are here not just for formality, but for a real task. And I hope the work of this committee will bring concord, amity, goodwill and trust in place of mutual strife that exists on the political stage today. Let us begin the work of the committee. कमेटी बनते ही हर धर्म, जाति और उपजाति की तरफ से सुझाव और प्रस्ताव आने लगे। अगर ऑल इंडिया आधे हिंदू डिप्रेस्ड क्लासेस का कॉल था कि उनके साथ ज्यादतियां हुई हैं, तो किसी को लफ्ज हरिजन से आपत्ति थी और किसी को पूना पैक्ट से, किसी को सरकारी नौकरी का प्रावधान चाहिए था तो किसी को शिक्षा के लिए खास बजट और भूमिहीनों के लिए जमीनें। श्वेतांबर जैनियों की शिकायत थी कि उनके साधुओं को भिखारी समझकर दबोचा जा रहा है। सिखों और मुसलमानों को अपने जबानों और रीति रिवाजों की फिक्र थी।
अपने एक नोट में केके शाह ने ऐसी मांगों का विरोध किया। व्यक्ति की आजादी और पूजा अर्चना की स्वतंत्रता के साथ साथ अपनी अपनी भाषा और संस्कृति को सुरक्षित रखने की बात भी उठाई जा रही है, किंतु अगर इस मांग को माना गया तो ना केवल विभिन्न समुदायों के बीच के अंतर बरकरार रहेंगे बल्कि एक सांझी भाषा बनाने के काम में भी रुकावट आएगी। किंतु शायद इस मांग का विरोध करके झगड़ा बढ़ाने की बजाय यही सही हो कि इस बात को मान लिया जाए। धार्मिक रीति रिवाजों और रस्मों के मानने निभाने के नियमों में कोई परिवर्तन ना करना ही ठीक होगा। इस प्रश्न पर धार्मिक मजहबी संस्थाओं की समाज के पुराणपंथी सबल तबकों से खूब साठगांठ होती है और वो किसी ऐसे परिवर्तन को आसानी से बर्दाश्त नहीं करते हैं जिससे उनके वर्चस्व को ठेस लगे। हालांकि किसी भी संप्रदाय को सुरक्षा के नाम पर छूट देने से केवल प्रतिक्रियावाद या रिएक्शनिज्म को ही बढ़ावा मिलता है। अगले कुछ महीनों में जब कमेटी फिर मिली तो कई महत्वपूर्ण बातें समाज के उन वर्गों को लेकर हुई जिनकी हिफाजत और बढ़ावा हम सबकी जिम्मेदारी है। As far as properties are concerned, we ought to provide for restrictions in public interest for the protection of minority and backward groups. Absolutely. And this is very important. Very, very important. You see, I being an Adivasi can vouch for the fact that this one thing either makes me, gives me a new life or finishes me off completely. We must make it definite that the lands of the Adivasis are protected. And I want it to be definitely, most certainly mentioned in the Constitution. Very well. In pursuance of what Sri Jaipal Singh has just said. Listen. Yes, sir. देखो ये there was a name of one person, Jaipal Singh Munda. ठीक है? Have you heard? No, sir. हाँ. So ये वो सारे लोग हैं those were the members of the Constituent Assembly, है ना? अभी यहाँ पर जयपाल सिंह मुंडा ने एक बात कही कि the land and properties of the Adivasi must be protected, है ना? इससे related civics में हमें standard 8 में कहीं पर एक chapter था जिसमें हमने एक atrocity act के बारे में पढ़ा था। Yes sir, पढ़ा था। एट्रोसिटीज एक्ट 2005 जहां पर एक रतनाम की स्टोरी पढ़ी थी हमने और आदिवासियों के बारे में पढ़ा था। संध्या? यस सर। हाँ, सो ये जो जितने भी कानून आज के तारीख में हैं उन सभी को लेकर के बहुत प्रॉपरली डिबेट और डिस्कशन कहां हुआ था? कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में, है ना? ये पूरा एपिसोड मैं इसलिए दिखा रहा हूं कि यू पीपल शुड अंडरस्टैंड कि हमारा एंटायर कॉन्स्टिट्यूशन बनने से पहले कितना डिबेट डिस्कशन हुआ और ये जितने डायलॉग्स आज ये लोग बोल रहे हैं दीज आर ऑल द एक्टर्स। ओके, ऐसा नहीं है कि किसी ने डायलॉग लिख दिए। ठीक है, अभी हमने इससे पहले पढ़ा था ना कि ये सारी चीजें क्या थी, डिबेट और डिस्कशन क्या हुए थे, तो बस वही के वही डायलॉग ये बोल रहे हैं। ठीक है, यानी कहने को ये सीरियल आज से 15-20 साल पहले बना है बट ये वही की वही कहानी बता रहा है विच हैपेंड इन 1946 अप टू 1949। ठीक है, चलिए आफ्टर पब्लिक इंटरेस्ट including the protection of minority groups and tribes. Why not? उस दिन एक हक तो हमने हर आदिवासी को दे ही दिया क्योंकि भूमि ना कोई खरीद सकता है और ना वो उसे किसी। Who is this person whose picture or we can say the photo of idol is shown? It is an idol of Birsa Munda. Whose idol is this one? Birsa Munda is considered as the most important leader
okay, of Adivasi's struggle. See, गैर आदिवासी को बेच सकते हैं. एक और वर्ग है जिसे अलग दमित शोषित श्रेणी के रूप में देखा जा सकता है, क्योंकि हमारे समाज ने उन्हें न कभी बराबरी का हक दिया न दर्जा. वो है हमारे देश की महिलाएं. इस कमेटी का सबसे पहला और अहम काम यह होना चाहिए कि वो कोई ऐसे रास्ते से चले जिससे समाज में माइनॉरिटीज को अलग थलग करने के जो रिवाज है उन्हें खत्म कर दिया जाए. इनमें माइनॉरिटी ग्रुप्स हैं, अंडर प्रिविलेज्ड हैं, दमित लोग हैं और औरतें भी. मेरे हिसाब से औरतें इस समाज की सबसे बड़ी माइनॉरिटी इकाई है. न सिर्फ रस्म और रिवाज हमेशा से हम औरतों के साथ बेरहमी का सलूक करते आए हैं, बल्कि कानून भी हमेशा से औरतों की मुखालफत में लामबंद रहा है और आज भी है. लेकिन औरतों ने कभी अपने आप को समाज से अलग नहीं माना है ना आगे मानेंगे. हम सिर्फ इतना मान रहे हैं कि औरतों को भी कानून के समक्ष, समाज में और शिक्षा के मामले में बराबरी के हक, क्योंकि ये हर इंसान का हक है. राजकुमारी अमृत कौर एक अच्छी ईसाई महिला थी और हर एक की अच्छाई पर यकीन करती थी, पर दूसरों को इतना भरोसा नहीं था. The tendency of the majority, as of all those in power, is to make little of the rights and liberties of a minority. This is supported by the history of every age and country. That's why every kind of minority requires safeguards for the defense and preservation of its rights and liberties. मेरा ये मानना है कि माइनॉरिटी को कभी मेजॉरिटी से अपनी सुरक्षा की भीख नहीं माननी चाहिए, बल्कि पूरी हिम्मत से अक्सरियत की दरियादिली पर भरोसा रखना चाहिए. क्योंकि मेरा मानना है कि कोई भी संविधान चाहे कितनी भी बारीकी से क्यों ना लिखा गया हो, इस बात की गारंटी नहीं दे सकता कि अब सारी अदावत और लांग डांट मिट जाएंगे. ये भरोसा तो सिर्फ और सिर्फ लोगों का आपसी प्यार और भरोसा ही दिला सकता है. If that is so, we must have provision for adequate representation of all such minorities in all departments of administration. मेरे विचार से हमें समग्र रूप से देखना होगा कि हम संविधान में अल्पसंख्यकों की हिफाजत के लिए किन रक्षा उपायों का इस्तेमाल कर सकते हैं. राजनीतिक रूप से, आर्थिक, सामाजिक, धार्मिक, शैक्षिक रूप से, सांस्कृतिक रूप से भी हमें ऐसे कुछ सेफगार्ड्स बनाने पड़ेंगे कि हमारे अल्पसंख्यक समुदायों की पूरी सुरक्षा हो. आई एग्री विद यू. और कितने दिनों तक हम ये रक्षा कवच प्रदान करेंगे ये भी हमें तय करना होगा, और ये कि कब इसे समाप्त कर दिया जाए. वी विल अबॉलिश देम एंड वी डू नॉट मेक देम. हमें अपने लिए एक समय सीमा तय करनी पड़ेगी कि इतने दिनों में हम अपने समाज से पिछड़े और अगले वर्गों का भेद मिटा देंगे जिससे सदियों से हमें बांट कर रखा. मेरे विचार से असल में उस दिन भारत सचमुच में आजाद हुआ. उस दिन यह तय हुआ कि यदि कमजोर पिछड़े वर्गों को 10 साल तक संविधान का सहारा और सुरक्षा मिले तो वो बाकी समाज के बराबर पहुंच जाएंगे. तो सामाजिक समरसता पाना शायद 10 वर्षों नहीं 10 दशकों का काम है. संविधान बदलना तो आसान है, पर मानसिकता बदलना. इसीलिए डॉक्टर अंबेडकर और दूसरे दलित नेता चाहते थे कि चुनाव, सरकारी नौकरियों और कैबिनेट में भी पिछड़े वर्गों के लोगों के लिए आरक्षण हो. इस मुद्दे पे जबरदस्त बहस होना लाजमी था. माय सजेशन इज इन एन इलेक्शन टू द लेजिस्लेटिव असेंबली और द पार्लियामेंट इट शुड बी मेड मैंडेटरी दैट द कैंडिडेट्स फ्रॉम द मेजॉरिटी कम्युनिटी should poll a minimum number of votes from the members of the minorities. And only then they should be declared elected. पर इस तरह आप घुमा फिरा कर फिर से सेपरेट इलेक्टोरेट की बात नहीं ला रहे हैं अंबेडकर जी? Not at all. पर इस कदम से इतना तय हो जाए कि मेजॉरिटी कम्युनिटी के कैंडिडेट्स अगर चुने जाए तो उन्हें दूसरी कम्युनिटीज के लोगों की हानि भी लेनी होगी, वरना तो मेजॉरिटी कम्युनिटी वाले अपनी गिनती और शक्ति के बल पे अपनी ही मनमानी चलाते रहेंगे. यू हैव कॉन्स्टिट्यूएंसीज वेयर ओनली हरिजंस विल बी एबल टू कंटेस्ट द इलेक्शन एंड एवरीबॉडी विल हैव टू चूज वन फ्रॉम देम.
then why do you insist on this new clause? After all, if accepted, your proposal will take us back to the pre-Poona Pact days. I have never gone back from the Poona Pact. No matter how I have viewed it from the day I signed it with Gandhi. But this is important, that every candidate must get a yes from people of all classes. Well, if you insist, then I have to take a vote on your proposal. Again, those in agreement with Dr. Ambedkar, please raise their hands. I thought at least you will be in support of your proposal, Dr. Ambedkar. I am, Dr. Ambedkar, even if I am in a minority of one. That is one in favor. Okay. Now let me also take a vote on the proposal that no statutory provision be made. Now, did you understand ki har ek proposal par kitna deeply debate and discussion chal raha tha? Did you got it, beta? Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. And through that, or through this entire television serial, okay, of 10 episodes, if you people watch it properly, okay, you would be able to understand ki why the particular law or the provision of our constitution is in this way. है ना, जो हमारा एंटायर कॉन्स्टिट्यूशन बना है उसका हर एक लॉजिक और रीजन हमें इस संविधान के एपिसोड्स के जरिए पता चलता है. ओके, सो आई एम रिक्वेस्टिंग ऑल द स्टूडेंट्स दैट प्लीज व्हेनेवर यू आर फ्री, ओके, नॉट नेसेसरी यू आर सपोज टू कंप्लीट इन वन डे और समथिंग लाइक दैट. ठीक है, महीने भर में, डेढ़ महीने में, ठीक है, जब जैसा समय मिले, बट वॉच ऑल द एपिसोड्स थॉरली. इज इट क्लियर? यस सर. क्वेश्चन एंड आंसर आई हैव सेंड इट हाफ एन आवर बैक. है ना, व्हाट्सएप चेक करना, क्लास का व्हाट्सएप ग्रुप भेज दिया है मैंने पीडीएफ फॉर्मेट. ठीक है, ओके, थैंक यू स्टूडेंट्स, गुड बाय, एंजॉय योर डे, थैंक्स. थैंक यू सर. थैंक यू.